दोस्तों, कामदेव के बश में, कामुक भावनाओं में लीन घिरी हुई सुंदरा देवी जब पूर्ण उनके धर्म पर झपटना चाहती है, साथियों अपनी योग विद्या से पूर्ण मन गायब हो गया। मेरी मेहरबानों, सुंदरा देवी जहां देखती है वहां पूर्ण मन, जिस दशा में उसकी नजर जाती है उसे पूर्ण मन की सूरत दिखाई देती है। छत्तर सारी से नीचे गिर के अपनी आत्महत्या कर लेती है और वो जोगी, वो पूर्ण मन अपने गुरु गोरखनाथ के पास पहुंच गया। कहने लगे, गुरु गोरखनाथ, बेटे पूरण, तेरे जैसे शिष्य से मुझे यही आशा थी, मुझे आत्मविश्वास था कि तू मेरे धर्म को कलंकित नहीं करेगा और धर्म को बचा दिया। बेटे, तेरे माथे पर एक कलंक का टीका लगा हुआ है, एक दाग बाकी है, उस दाग को और मिटा दे। मेरे मेहरबानों, भला कैसे कहते हैं कि तू सियालकोट चला जा, तेरी मौसी न्यूना दे ने तुझ पर दोष लगाया है, लेकिन दोषी वो न्यूना दे थी। मेरे मेहरबानों, बाग में पहुंच गया पूरण मत और कैसे आवाई मस्ती है उस चमत्कार की, सुनिए रागिनी के अंदर। चलो सहेली चल
पड़ी महल में न्यारी, मातहू के मारे इंच राते रोई, पड़ी महल में न्यारी। अंधी कैसे देखूंगी फूल पात फलने को, मैं अंधी कैसे देखूंगी फूल पात फलने को। ये फिर भी मत चाल पड़ी उस चली आग में चलने को, काया काम करे कोन्या सैया तेनी के हलने को, काया काम करे कोन्या सैया ते नीचे हलने को। सामग्री दी साथ सभी ने बाबा के खाने की, हरा बाग होया करा मात यो सिद्ध पुरुष जाने। नगर निवासी खड़े हुए सब ध्यान धरे पाया में, नगर निवासी खड़े हुए सब ध्यान धरे पाया में। ये रहे नगर में वो बाकी जो अंधे माया में, घर के टाल करे सारे ना झाल डटे काया में, घर के टाल करे सारे ना झाल डटकाया में। बिरज पाल सिंह बिनर पार्टी रोल मची गाने की, हरा बाग होया करा मात यो सिद्ध पुरुष सियाने की। हेरा साल कोट में चर्चा फैली बाबा के आने की, हरा बाग होया सिद्ध पुरुष जाने की, हरा बाग होया करा मात यो। देखिए बीच बाग में लिए समाधि पेड़ा की छाया में, नगर निवासी खड़े हुए थे ध्यान धरे पाया में। मेरी मेहरबानों पूरनमल योगी के भेष में उस हजारी बाग में पहुंच गया कि जो हजारी बाग राजा श्यालभान का उस दिन सूख गया था कि जब पूरनमल कत्ल कराया गया था। मेहरबानों आज पूरनमल के पैर रखते ही बाग हरा भरा हो गया। साथियों बाग के हरे भरे होते ही सारे शहर में चर्चा हो गई, शोर शराबा हो गया और शहर इकट्ठा होकर उस बाग में आ गया। मेरे मेहरबानों राजा श्यालभान उस पूरनमल के योगी के भेष में जो बैठा हुआ था पैर छूने के लिए चल दिया। पूरनमल ने कहा
ओ बादशाह तू कलंकी है, तुझ में वो ताकत नहीं जो तू मेरे पैर छू सके। मैं तेरे जैसे कलंकी दागी राजा से पैर नहीं छुआऊंगा। मेरे मेहरबानों कांप जाते हैं शालवान, कहने लगे मैं कलंकी कैसे हूं। कहा पूरण ने तुम कलंकी कलंकी हो, तुम्हारे एक औलाद थी जिसका नाम था पूर्णमल, जिसको निर्दोष कत्ल कराया था। मेरे मेहरबानों भला कैसे, सुनिए रागनी के अंदर। अरे राजन धोखा खाया तेरे भाग ने, तेरा बेटा दे लिया मोसियालियाज ने। बतावे भाग ने तेरा बेटा धेलिया मोसियालियाग ने। हो साध पाग ने तेरा
बेटा दे लिया मोसियालिया गने ओ छत्रधारी कारे ब्रजपाल सिंह बिनर करजना उतरे में कारी कारे सुन साधु की बात ध्यान क्या सिंह छत्रधारी कारे ब्रजपाल सिंह बिनर करजना उतरे में तारी कारे ले तारी का राग मिटा दे दाग ने तेरा बेटा दे लिया मोसियारिया गने ओ मोसियारिया गने और राजन धोखा खाया तेरे भाग ने तेरा बेटा दे लिया मोसियारिया गने राजा साल भान तेरे भाग ने धोखा खाया है तैने एक औरत के जाल में फंस के अपने धर्म न्याय और दया को ठुकरा दिया मेरे मेहरबानों कहने लगा जिस रानी न्यूना देने जुल्म किया था और पूरण के ऊपर उस जुल्म को थोपा गया था आज वो इस बात के अंदर पब्लिक में खड़ी हुई है अगर झूठी बात है तो ये ही बता देगी और आज भरी सभा के अंदर इस न्यूनादे से वो पिछला सारा हाल खुलवाया जाए जिसे पब्लिक ये जान जाए नगर की सारी जनता ये जान जाए कि पूर्ण मन को निर्दोष कटवाया था या न्यूनादे निर्दोषी थी मेरे मेहरबानों बस दहशत छा गई क्यों सच्चाई के अंदर बड़ी शक्ति हुआ करती है उसका मनोबल गिर गया उसने सोचा जब इतना ही हाल खुल गया तो आगे क्या होगा भला कैसे कहने लगी न्यूना दे रानी सुनिए ना मेरी दासी का यो तन्यू ना नगन ओ न्यू ना नगन बड़ी सही हो कहना सन्यासी का ना पूर्ण का तो शराब जी ना मेरी दासी का
सवनीति मर्यादा आंख खोल दी पूरन ने ना इन बाता में फायदा जेटाने में धर्म पे था पर मैं ही भूली कायदा आंख लजे पर जाके सामी मत कहवा वे ज्यादा आंख लजे पर जाके सामी मत कहवा वे ज्यादा आधा बिना ये आधा बिना राज से पैसे दंड दिए फांसी का ना पूरन का दूसरा बजी ना मेरी दासी का छपाए कहना छपता झूठा भेद मरम का मैं अधर्म की बेल राव तेरा सच्चा फूल धर्म का एक रोज फल पड़े भोगना छोटे खरे कर्म का बेसरमी सब मेरी थी तेरा पूर्ण घना शर्म का बेसरमी सब मेरी थी तेरा पूरण घना शर्म का स्वभा नरम का ओ स्वभा नरम का बेटा खोया फल मेरी बदमाशी का लूना मनसा पाप होया मेरे मन इबलोना घोली थी उल्टी गंगा पहाड़ चढ़ावन कालोना डोली थी माँ के सिवाय और पूरन की दूजी ना बोली थी आवे मन याद लाल की सूरत जो भोली थी आवे मन याद लाल की सूरत जो भोली थी हम झोली ना ओ हम झोली ना पूरन मेरा शोभा नहीं हासी का ना पूरन का तो शराब जी ना मेरी दासी जयपाल सिंह मामोसी में कोई फर्क नहीं से अपना आपा स्वयं झांक ले होता करक नहीं से इतनी कसर रही बाकी हुई धरती गर्क नहीं से सतगुरु की छत्र छाया निघरों पे वर्क नहीं से सतगुरु की छत्र छाया नग रोपे वर्क नहीं से ऋषि पाल सिंह ओ ऋषि पाल सिंह नरक नहीं जो भजन करे ब्रजवासी का ना पूरन का तो शराब जी ना मेरी दासी का न्यूना नगन रे
सज्जन सारा भेद रानी न्यूना दे ने उस भरी सभा के अंदर बाग में खोल दिया। दोषी मैं थी, वो पूर्ण मन दोषी नहीं था, सब कुछ मैंने किया था और उस पर झूठा इल्जाम लगाया गया था। मैंने राजा सालभान को बहकाया। मेरे मेहरबानों देखिए, माई इंसराधे जो पूर्ण की माँ थी, अपने बेटे के बैराग में, बेटे के वियोग में अंधी हो चुकी थी, उसे दिखाई नहीं देता था, लेकिन उसकी आत्मा ने ये आवाज दी, इंसरा हो ना हो, आज उस बाग के अंदर तेरा बेटा पूर्णमल हो। क्यों? जिस दिन बाग सूखा था उस दिन तेरा बेटा कत्ल हुआ था, लेकिन आज हो सकता है वो वायदा करके गया था कि माँ एक बार इस जीवन में तुझे दर्शन जरूर दूंगा। सोचने लगी, मेरा इकलौता पुत्र, मेरा भाग्य सितारा, मेरी आंख का तारा, मेरे जिगर का टुकड़ा कहीं वो पूर्णमल तो ना गया। मेहरबानों लड़खड़ाती हुई किसी के सहारे बाग में आ जाती है। थोड़ा सा फासला था, माँ की दुद्धि से धार अपने बेटे पूर्णमल के मुंह पर पड़ती है। मेरी मेहरबानों रंग बदल गया, दहाड़ निकल जाती है माँ की, पूर्णमल मेरे बेटे तो इस दुनिया के अंदर जिंदा है और आज अपनी माँ को दर्शन देने के लिए आ गया है कहाँ, लेकिन मेरी आंखों से दिखना बंद है, तू दिखाई नहीं देता। जब वही दूध की धार मार डगराई, मेरे कित में छिप गया पूर्ण चांद सिपाही। क्या क्या बैराग की बात करती है मेरे मेहरबानों। देखिए, पूर्णमल अपनी माँ को पहचान लेता है और माँ की कौली भर लेता है। सारा नगर माँ और बेटे के प्यार को, तड़पते हुए प्यार को देख रहा था। दोस्तों, पूर्णमल ने योग विद्याएं की थी, ग्रस्त जीवन मोह माया सब कुछ त्याग दिया था और आज फिर अपनी माँ को छोड़ करके मेहरबानों गायब हो गया। तो देखिए, दूसरा भाग चंदा केसिट के सौजन्य से पूर्णमल न्यूना दे जो आपने पहले सुना और आप सुनेंगे पूर्णमल सुंदरा दे। मेहरबानों उस मौके की बात कि जब पूर्णमल गुरु गोरखनाथ की जमात में शिष्य बनकर रहने लगा तो देखिए बहुत दिन गुजर गए। एक रोज का जिक्र, चीन देश के अंदर गुरु गोरखनाथ के डेरे पहुंचे हुए थे और वहां चीन देश की राजकुमारी सुंदरा दे जोगियों को कत्ल किया करती थी। बहुत गहरा राज था। किसी जोशी ने सुंदरा दे की हस्तरेखाओं को देख करके बताया, बेटी तेरी भाग्य की रेखाएं एक चरित्रवान गुणवान रूपवान इंसान जिसका नाम भी पूर्णमल है जो इस दुनिया के अंदर मौजूद है, तेरी जोड़ी उससे मिलती है। मेहरबानों हाथ पकड़ के बैठ जाती है। तो मुझे ये तरीका बताइए, क्या आखिर वो खूबसूरती
वो जोड़ी मुझे कैसे मिलेगी? मेरी मेहरबानो बताया बेटी सुंदरा दे, तुझे संघर्ष करना पड़ेगा, जीवन से खेलना पड़ेगा। तू जोगियों को कत्ल करना शुरू कर दे, एक दिन वो होगा कि तेरे सामने वो भक्त पूरनमल आ जाएगा। होगा क्या, तेरी आंखों से दिखना बंद हो जाएगा, काया कांपने लगेगी, खूनी तलवार हाथ से छूट के नीचे गिर जाएगी। मेरे मेहरबानो एक ये उधार, जोगियों के कटने के भय से गुरु गोरखनाथ के शिष्य मना कर देते हैं भिक्षा के लिए और कहने लगे कि आज पूरनमल भिक्षा मांगने के लिए जाएगा। दोस्तों आज्ञा की देर थी, भक्त पूरनमल झोली डंडा लेकर के गुरु की आज्ञा लेकर और चल देता है। भाई किस तरह से सुंदरा दे के दरवाजे पर पहुंच गया और आवाज दे रहा है, जो कि सुनिए। पर भिक्षा गे रद सुंदरा ओ तू एक बार भिक्षा गे रद सुंदरा इस साधु की जोड़ी मेरी बेशक सर ने काट लिए विश्वास राख बोली सुंदरा साधु की झोली मेरी फिर बेशक सर ने काट लिए विश्वास राख बोली मेरी हो
अन सत्रे सो जोगी मारे और इब मेरी बीवारी से तन सत्रे सो जोगी मारे और इब मेरी बीवारी से पर आंख खोल के देख लिए ओ साधु भी सतदारी से आंख खोल के देख लिए ओ साधु भी सतदारी से तेरा आंगन पप्पो पापों की क्यारी यो तो भर जा दिन धोली मेरी बेसक सरने काटली विश्वास राख बोली मेरी हो ब्रजपाल सिंह बिनर गई आवाज पहुंच महला मेरे ब्रजपाल सिंह बिनर गई आवाज पहुंच महला मेरे पूरा ही डटता से नुगरा दम छोड़ दहला मेरे पूरा ही डटता से नुगरा दम छोड़ दहला मेरे सतबीर ताल दे दे तागे लिया रंग ने भरे टोली मेरी बेसक सर ने काट लिए विश्वास राख बोली मेरी हो फेरी अकबर भिक्षा गेर सुंदरा साधु की झोली मेरी फिर बेसक सर ने काट लिए विश्वास राख बोली मेरी हो साधु की जोड़ी मेरी फिर बेशक सर ने काट लिए विश्वास राख बोली मेरी मेहरबानों आवाज देता है सद्धारी जो एक सत्य की सिखाती मेरे मेहरबानों केवल एक बात कही सुंदरा दे तेरा काम जोगियों को काटना है लेकिन पहले इस साधु की जोड़ी में तू भिक्षा गेर दे जिससे गुरु भाई मुझे ताना ना दे मेरे मेहरबानों सुंदरा दे भिकारी की आवाज को सुनकर वही लक्षण होते हैं जो किसी ज्योतिषी ने बताया था तेरी काया कांपने लगेगी तलवार हाथ से छूट के नीचे गिर जाएगी आंखों के सामने अंधेरा हो जाएगा मेरे मेहरबानों सुंदरा दे पागल हो गई और समझ गई कि आज जो तैने मेहनत की है तेरी इम्तहान की सीढ़ी का आखिरी किनारा है मेहरबानों मोहित हो जाती है जोगी पर बस उसके दिमाग में जो बात थी जिसके लिए उसने तपस्या की भाई किस तरह से उसे लुभाना चाहती है अपनाना चाहती है तो किस तरह से सुंदरादे कहती है और किस तरह से जोगी कहता है भाई सुनी रही है साधु तंग करे ना यारी कोई सुथरा राज कुमार ढूंढ मेरी भक्ति भंग करे ना कन राज पाट यार बहु मिले मन साधु तंग करे ना कोई सुथरा
राजकुमार ढूंढ मेरी भक्ति भंग करे ना। हुकम चला शासन पे मेरा दो रोटी का चून सबर करूरी थोड़े से राशन पे मेरा दो रोटी का चून सबर करूं थोड़े से राशन पे ये मैं तेरी ढल करूं बाबा तू सर के सिंहासन पे मन तीन लोक का राज समझ लिया री धरती के आसन पे मन तीन लोक का राज समझ लिया री धरती के आसन पे मेहर करो सात्या नासन पे न्यारे रंग भरे ना ये रगऊ ब्राह्मण साधु गल्या कदे व्यंग करे करना जबल कड़ गया इनरी आख्या के पानी का भला के करना जबल कड़ गया इनरी आख्या के पानी का मैं तेरे चरण दबाऊ संत तू राजा बन रानी का मन तेरे नगर में भस्म करे डर गुरु गोरख ज्ञानी का मन तेरे नगर में सम करे डर गुरु गोरख ज्ञानी का इंदर हो गए इंद्राणी का तू क्यों सत्संग करे ना युद्ध मर्जी का सौदा हो से तू घनी तरंग भरे ना रतन राज पाट अर बहु मिले मन साधु तंग करे ना कोई सुथरा राज कुमार ढूंढ मेरी भक्ति भंग करे सुनियो मेरी हवेली तने 1700 जोगी मारे कोई री ऐसी बना सहेली तने 1700 जोगी मारे कोई ऐसी बना सहेली मैं पश्चाताप करूं जीवन भर रचवा सात हथेली मैं तो कान फड़ा केरी कान फड़ा के मैं मुंडे मुंडा के ब्याह कर बाऊ त मूल नहीं एक धेली मैं कान पड़ा के ब्याह कर बाऊ त मूल नहीं एक धेली ए मैं भी बनके रह लू चेली तू ज्यादा तंग करे ना बिखेरी भागीरथी गेल विनाश बयो हामी गंग भरे ना बहु मिले मन साधु तंग करे ना कोई सुथरा राज कुमार ढूंढ मेरी भक्ति भंग करे ना।
लिया रहूं बनके तेरी गोरी बिखेरी मैं भूखा बंगाली बाबा तू राजा की छोरी हारी मैं भूखा बंगाली बाबा तू राजा की छोरी जब संत कहने जाता है मेरे दिल की करके चोरी क्यों तू धूल फेंकरी सूरज पे फिर भी करती मुँह चोरी क्यों धूल फेंकरी सूरज पे फिर भी करती मुँह चोरी तेरे तेरे हाथ में मेरी डोरी तू कटी पतंग करे ना भाई ब्रज पाल सिंह बिना रे परे खायो मस्त मलंग करे ना तन राज काट यार बहु मिले मन साधु तंग करे ना कोई सुथरा राज कुमार ढूंढ मेरी भक्ति भंग करे कहने लगा सुन राधे इसमें मुझे कोई अधिकार नहीं है और फिर मैं तो एक जोगी हूँ तो एक राजा की राजकुमारी है तेरे मुंह से ये शब्द शोभा नहीं देती मेरे मेहरबानो अंत में पूरन मन समझा सुन राधे अगर तू कुछ अरदास करना चाहती है तो मेरे गुरु गोरखनाथ तेरी अरदास को सुन सकते हैं मेहरबानो फिर क्या था दे सारी जमात के लिए भोजन तैयार कराती है और उसे सवारी में लदवा कर गोरखनाथ की जमात में पहुंच जाती है मेहरबानों कई रोज व्यतीत हो जाते हैं भोजन करते करते और एक दिन अंत में गुरु गोरखनाथ सुंदरा दे से खुश हो जाते हैं कहने लगे बेटी तेरी सेवा से मैं बहुत ही प्रसन्नचित हूँ तुझे जो कुछ मांगना है वो मांग ले देखिए किस तरह से सुंदरा दे क्या मांगती है सुनिए रागनी कहना चिंता कर बाबा हल्की हो रचनता कर बाबा हल्की मेरे साथ साथ कर बादे मेरे साथ साथ कर बादे तू पूरन मलकी हाँ रचनता कर बाबा हल्की रचनता कर बाबा हल्की करिए तेरे पल की ये जोड़ी जोगम जोगम
चिंता कर बाबा हल की
तेरी सेवा ते प्रसन्न होया सुंदरा दे राजकुमारी, तम चाहो तो कट जागी मेरी बाबा जी बीमारी। मेरे मेहरबानो सुंदरा दे की सेवा ते गुरु गोरखनाथ खुश हो जाते हैं और सुंदरा दे से कह दिया तो देखिए सुंदरा दे तीन बचनों में गुरु गोरखनाथ को बांधकर उनके प्यारे शिष्य पूरन मल को मांग लेती है। मेरे मेहरबानों क्योंकि तिरवाचा थे गुरु गोरखनाथ, वचन तो उनको देना ही पड़ता लेकिन साथियों उनके दिल में बहुत भारी दर्द हुआ। मेरे मेहरबानों उन्होंने पूरन मल को समझाया, जब सुंदरा दे के हाथों में पूरन मल को सौंप दिया, बेटे पूरन मल तू मेरा शिष्य है, अगर वाकई तैने मेरी शिक्षा को ग्रहण किया है तो तुझे वो परिणाम दिखाना पड़ेगा। गुरु की वाणी कर्म योग का ध्यान रखिए बेटा, जति सती की तरह सदा सम्मान रखिए बेटा, शीतलता ना छोड़े चंदन कदी नागों की करवट में, और न्यू तो मैं भी जानू सू तो फूल बुरा मर घट में, संकट में भी आ सदा ईमान रखिए बेटा, एक जति सती की तरह सदा सम्मान रखिए बेटा। मेरे मेहरबानों समझान लगे कि बेटे तुझे किस तरह से एक समंदर को पार करना है, न उसमें कोई नाव है न उसमें कोई घाट है और न कोई पुल बना हुआ है। बेटे अगर तुझे उससे पार होना है तो केवल मेरी शिक्षा से, मेरी शिक्षा पूर्ण कलंकित न हो जाए। मैंने तुझे वचनों में दे तो दिया लेकिन मेरा कलेजा दहल रहा है। मेरे दोस्तों पूरन मल को भेज दिया, पूरन मल सुंदरा दे के साथ चल देता है। तो देखिए सुंदरा दे तो मन मुग्ध थी कि आज मैंने भारी तपस्या के बाद, भारी परिश्रम के बाद उस चीज को पा लिया जिसकी मुझे तलाश थी। मेरे मेहरबानों सुंदरा दे पूरन मल को अपने राजमहल में और छत्तर सारी पर ले जाती है। देखिए पूरन मल तो रमता योगी।